रहे हैं जी आज नाइट लगाने के लिए, क्योंकि गेम जो है सारी नाइट की है। चलते हैं जी, तकरीबन रात के 9:30 बज चुके हैं, तो चलते हैं पॉइंट की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, ये जी हमारा पॉइंट है। ये कुर्सी रख दी है, राड का सेटअप लगा दिया है। तकरीबन 10 बज गए हैं। देखते हैं जी, मेरा पंगियों पे बैठे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम, ये जी रात के पूरे 12 बजे हैं। देखें माशाल्लाह लाइव चाल हुई है। देखें जी, पहली चाल हो रही है। पूरे 12 बजे का टाइम है। फर्स्ट चाल मिली है जी। ये जी चाल हो रही है, देखते हैं क्या चीज़ है। लाइव चाल कर रही है। आज पहली नाइट है हमारी इस सीज़न की। वो देखें जी, ये जी ये जी नारायण की लाइव चाल चेक करेंगे। ये लगता है मुझे हुक हो गई है। ये जी हुक हो गई है, निकालता हूँ फिर चेक करता हूँ। माशाल्लाह जी, अच्छे साइज की नारायण है जी। गेम तो ये तो बाबरी फोन मारी है जी। हाँ, 3 बंदे हो माशाल्लाह, सबर कर हाथ ना छोड़ छोड़। निकली यार। माशाल्लाह जी, सके पुत्र मेरा गुड साइज नारायण। तू सही रहो। फिर शिकारी कटो, एक फ़ोटो बनाओ इधर। कर रही थी तकरीबन 1 घंटे से। ये जी माशाल्लाह एक और चाल मिली है सफीर भाई को। दोनों भाइयों का आज शिकार है। तकरीबन 4-5 बाइक है ये। माशाल्लाह जी। मानो मोबाइल पर चिका इसकी देख। माशाल्लाह अल्लाह है अच्छा तरह रख। ये देखें जी, हमारे सफ़ीर भाई को बहुत अच्छी चाल हुई है। और ये सफ़ीर भाई छिका डाल रहे हैं। सफ़ीर भाई देखना जगह गहरी है। वो सफ़ीर भाई छिका डालने गए हैं। माशाल्लाह जी। सफ़ीर भाई 1 मिनट। ये देखें जी, हमारे सफ़ीर भाई लेके आए हैं दाना। क्या लगे? बच्चे की तरह चाल कर रही है 1 घंटे से। और ये हमारे सफ़ीर भाई, जाली कटी है ये देखें जी। ये देखें माशाल्लाह। रात के सुबह के बल्कि पूरे 4 बजे हैं। 2 चालें मुझे मिली हैं और 2 सफ़ीद भाई को मिली हैं। बंद कर लाइव चाल चेक करें। ये जी माशाल्लाह एक और चाल मिली है सफीर भाई को। सुबह सुबह का टाइम है माशाल्लाह। ये हमारे सफ़ीर भाई जी तीसरी बाइट निकालते हुए। सुबह सुबह का टाइम। सफ़ीर भाई बैठे हुए हैं छिका डालने के लिए। लंडी कोटल तो आएगी वो सरकार उसी तेरे को ये देखें जी, सफ़ीर भाई वो नीचे गए हुए हैं दाने को छिका डालने के लिए।
ये नहीं जी, छिक्का पड़ गया। यहाँ पे जो बैठे हुए हैं छिके के अलावा काम नहीं है। उनका एक पड़ाका मारी तो गई। माशाल्लाह जी, चेक करें, बिग साइज नारायण है ये जी। 5वीं बाइट है हम दोनों की, ठीक है माशाल्लाह जी। 5वीं लाइव चाल है। एक दाना हमारा फंसा हुआ है, चेक करें। उठाएगी इंशाल्लाह। गेम ज़्यादा जिधर भी आप बैठेंगे नाइट की है, ठीक है। ये हुक हो गई है, इसको निकालते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये जी 22 अगस्त 2025 सुबह सुबह का टाइम है। नाइट लगाई है माशाल्लाह। ये जी नाइट की गेम आपको चेक कराते हैं। अच्छे साइज़ की नारायणें लगी हैं। मेरा जो शिकार है वो मुझे लगी हैं तकरीबन, चेक करें माशाल्लाह, गुड साइज़ की ये 3-4 नारायणें हैं। एक मेरी उस राड के साथ फंसी हुई है और तकरीबन मेरे साथ भाई है मेरा, 2-3 पीस उसको भी लगे हैं। 6-7 नारायणें हमको लगी हैं। एक ही राड के साथ फंस गई है। तो यही रात को हमें चालें मिली। 10 बजे आए थे रात को हम शिकार के लिए। तो देखते हैं जी, 8 बजे तक बैठेंगे, 8:30-9 तक क्या रिज़ल्ट निकलता है। इंशाल्लाह आप भाइयों को अपडेट करेंगे। आप जिधर भी बैठें कोशिश किया करें नाले वाली साइड बैठें। अब जो नए पॉइंट बने हैं, क्योंकि सब एरिया में पानी फुल हो गया है, खाड़क के साथ जो बन है उधर टोए, उधर पॉइंट बने हुए हैं नए, उधर से शिकार हो रहा है, ठीक है। ये शिकारी भाइयों के लिए नए पॉइंट है खाड़क बन के साथ। ये देखें ना, ये तो गिरारी घुमाई है इसने जी माशाल्लाह। इधर ऊपर थल्ला कर बनाएंगे। माशाल्लाह जी, ये हमारे सफीद भाई एक नारायण फंसा के बैठे हुए हैं। माशाल्लाह जी, अच्छी चाल मिली है। उधर सफ़ीद भाई ट्राई कर रहे हैं कि जो नारायण का दाना फंसा हुआ है उसको निकालें। ये चेक करें जी, माशाल्लाह सुबह सुबह का टाइम है। जो ज़ाती मेरा शिकार है उसमें से ये 5वीं बाइट है, एक मिस कर दी है, उस राड के साथ अटकी हुई है। माशाल्लाह जी, पॉइंट हमारा ज़रा ऊंची जगह है जी, तो इसलिए हमें नीचे जाके नेट के साथ दाना निकालना पड़ता है। सबर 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 ओ फसाई दे, आपसी तेरे गोल, आपसी आपसी, जल्दी ना करें। ऊपर क्या था तो है बाने है यहाँ इस तरफ पर अच्छा सवाल ही कर रहा हूँ।
ओ यार क्या कर रहे हो ये? चलो जी, जगह बड़ी मुश्किल सी है। ये चेक करें जी, काम चेक करें, छिक्का एक बंद फोल्ड हो गया। चेक करें जी, दोनों शिकारी भाई आज जनाब बैठे हुए हैं। उधर भी इसका भी शिकार अच्छा है माशाल्लाह। आपको वो भी ये दिखाएंगे देखो। थोड़ी देर तक। सफेद ये शिकार। चेक करें जी, माशाल्लाह 4 पीस हो गए। 5 पीस हो गए हैं, एक फंसा हुआ है। हाँ जी, वो देखते हैं निकलता है या नहीं निकलता। गड़बड़ हो गई मुड़ी थल्ला लाना ऊपर कुछ हो गया। बस ठीक है ना, मैं हाँ थल्ला रखे कैमरा। थोड़ा पानी है। इधर आओ, छिक्का नहीं दे। ये चेक करें जी, सफीर भाई खुद ही इसको नेट करने लगे। ओ यो फोन मारना थी। माशाल्लाह, क्या बात है जी उस्ताद मोहतरम की। माशाल्लाह जी, बैक टू बैक। बैक टू बैक की नारायण की चाल। सफ़ेद शिकारी को भी जनाब चाल हो गई है इधर, फंसा दिया उन्होंने राड। हो गया छिक्का। माशाल्लाह जी, ये चेक करें। बन्नी है माँ यार, बन्नी में पड़ता है। देख लेते हैं क्या है। मोरी बात तो झटके मारनी पता ही। माशाल्लाह जी, चेक करें। डोरे डोरे दिखे हैं राड के नीचे से करें जी। मोरी मोरी ये भाई ब्रूटर बनाया भाई। माशाल्लाह खूबसूरत सा ये ब्रूटर बनाया भाई। नहीं वो यार इस तरह नहीं कराइए। माशाल्लाह जी, ये चेक करें। ठीक है बनाया रहा। एक और नारायण। छिक्का वाला यकदम पाया कर। ये तो दाने लग जाता है। ये पानी तो मोटे मोटे दाने भाई छिक्का आ गया। माशाल्लाह, चेक करें जी, इसकी दौड़ चेक करें। खबर करें छिक्का पीछा करने किनारे जाए ना कहाँ की थल्ले की क्या है। फटाफट पानी फटाफट चल। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त। चेक करें जी, माशाल्लाह 7वीं बाइट। इसने रखने जी बाइक पी को ना। माशाल्लाह जी, नारायण है ये। अनीस शिकारी छिक्का पर। अनीस शिकारी इसको नेट करेंगे जी। छिक्के तो बगैर नहीं होगा ना। छिक्का जरा डेंजरस है, तक खुल जाएंगे। ऊपर थोड़ा खोले ना मुंह से। माशाल्लाह जी, अच्छी चाल है। छिक्का डालने के लिए आपको दूसरी साइड आना पड़ेगा। वो ऊपर है साहब। ये जी आज हमारे साथ अनीस शिकारी साहब मछली को नेट करते हुए। आप सब लोग इधर हो जाए, मैं इधर से वीडियो बनाऊंगा। जाओ नीचे। इधर
वो आई माशाल्लाह, चेक करें जी। बड़ा लेना यार शिकारी है, क्या ख्याल है डोरा की बढ़ती है। मैं तो पिछो फेरी कड़ी लवा तो मैं चलो तकिया नहीं मैं कला छिका पाया क्यों जी ना जी। हाँ कलिया मैं दाना कटिया छिका ही ना पाया। अच्छा बिच जाइए चलो जी, खूबसूरत साइज है। खूबसूरत साइज है जी माशाल्लाह। चलो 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 माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त। अस्सलाम वालेकुम। क्लोजिंग हो गई है जी हमारी माशाल्लाह। बहुत अच्छी गेम हुई आज। तकरीबन 4-5 दाने मिस हुए हैं। जो आज का शिकार है वो आपको दिखाते हैं। 22 अगस्त है आज। ये देखें माशाल्लाह, चेक कराते हैं शिकार आज। ये माशाल्लाह हमारा शिकार है जी आज का। ज़ाती अपना शिकार है अल्हम्दुलिल्लाह। चेक करें ये जी 22 अगस्त माशाल्लाह जी। ये स्कोर है 1 2 3 4 5 6 7। 3-4 मिस हो गई हैं। ठीक है, इसके अलावा भाई का भी शिकार है, वो अभी बैठा हुआ है पॉइंट पे। देखते हैं जी। सफ़ेद शिकारी है जी 22 अगस्त जो बरोज़ जुमा। ये सारा नाइट का शिकार है। देखें माशाल्लाह। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दुआओं में याद रखें। बहुत शुक्रिया।